बाबा हलटी कवा से हो रे हम तेजब से हो रे हम तेजब बलमुआ कैसे तेजब रे छोटी नाना दी बलमुआ कैसे तेजब रे छोटी नाना दी। 9-10 साल की थी तब मेरा पहला रियलिटी शो आ गया था। तो आप प्रोफेशनली बोलिए तो 6-7 ईयर्स के एज में मेरे करियर की शुरुआत हो चुकी थी जी। बच्चे आजकल के तो गेम चलाने लगते हैं, गेम देखने लगते हैं, लेकिन आर्या तो सिंगिंग में इंटरेस्टेड थी। डेफिनेटली मेरा कोई म्यूज़िकल बैकग्राउंड नहीं रहा, बट मेरे डैड बहुत पैशनेट थे, पापा बहुत पैशनेट थे म्यूज़िक को लेकर के। तो आई थिंक कहीं ना कहीं उनका प्यार था। तूने उस सनम ढाए है सितम तो ये तू भूल ना जाना कि ना तुझ पे भी इनायत होगी। आज रुसवा तेरी गलियों में मोहब्बत होगी। इंडियन आइडियल में कैसे एंट्री मिली? इंडियन आइडल का प्रिपरेशन मैं बहुत टाइम से कर रही थी। तो उन लोगों का क्या था कि चैनल वाले आपको करीबन 300 से 500 गाने भेजते हैं कि आपको ये प्रिपेयर करना है। तो उसमें ऑप्शनल होता है, मुझे लगा सारे प्रिपेयर करने हैं। तो 1 महीने के अंदर मैंने 500 गाने प्रिपेयर किए। ललकरीत सब जग के छोड़कर घूमर घूमर घूमे भड़के ढोला वाले ठाट घूमर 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 घूमे रे। श्री मनोज तिवारी मृदुल जी, जो मुझे अपने बच्चे की तरह प्यार करते हैं और शुरू से करते आए हैं। बहुत बड़े बड़े मंचों पर उन्होंने मुझे एक्सपोजर दिया। बहुत अच्छे अच्छे आर्टिस्ट होते हैं जिनको कई बार मौका नहीं मिलता है, वो इन चीज़ों से अछूते रह जाते हैं। तो मैं डेफिनेटली ग्रेटफुल हूँ अंकल की, मैं उनको अंकल बोलती हूँ प्यार से। और मनोज अंकल ने मुझे बहुत सपोर्ट किया, एक बाप की तरह सपोर्ट किया। आमी पारी नामो बांधिया राखी ते बोलो की मला जाऊ द्या ना घरी आता वाजले की 12 मला जाऊ द्या ना घरी वाजले की 12 मला जाऊ द्या ना घरी आता वाजले की 12 मला जाऊ द्या ना घरी। नमस्कार, आपके साथ मैं हूं ज्योति सिंह और आप देख रहे हैं सच तक न्यूज। इस वक्त हमारे साथ एक बिहार की ऐसी बेटी मौजूद है जो किसी परिचय की मोहताज नहीं है और अपनी प्रतिभा से इन्होंने न सिर्फ बिहार ही बल्कि पूरे देश में परचम लहराया है। जी हाँ, हम बात कर रहे हैं बिहार की बेटी आर्या नंदिनी की। सबसे पहले तो बहुत बहुत स्वागत है आपको सच तक न्यूज़। बहुत बहुत धन्यवाद सच तक न्यूज़ का और मेरी सभी ऑडियंस को सादर प्रणाम। कैसी हैं आप? एकदम बढ़िया। कैसी लग रही हूँ मैं? बहुत प्यारी। थैंक यू। काफ़ी दिन बाद इनको देख रहे हैं तो बहुत अच्छी लग रही है। तो फिर से उन ऑडियंस को आर्या के पास ले आए हैं और आर्या शुरुआत करिए किसी गाने से जो आपका सबसे फेवरेट रहा है। ओके बिल्कुल मेरी ऑडियंस भूलने वाली ऑडियंस में से नहीं है और थैंक यू टू एवरीबडी फॉर स्टिकिंग विथ मी। सभी लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद। और एक मेरे दिल के बेहद करीब गाना है, मैं वो आप लोगों के लिए गुनगुनाऊंगी। मेरे सनम के दर से अगर बाद सबा हो तेरा गुजर कहना सितम कर कुछ है खबर तूने उस सनम ढाए है सितम तो ये तू भूल ना जाना कि ना तुझ पे भी इनायत होगी। आज रुसवा तेरी गलियों में मोहब्बत होगी। मेरी नजरें तो गिला करती है तेरे दिल को भी सनम तुझ से शिकायत होगी। मेरे महबूब। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। मतलब आप बहुत सुरीला गा रही थी। नहीं, मैं तो गाना नहीं गाती, फिलहाल आवाज़ अच्छी नहीं है आपकी तरह। और बात करेंगे अभी हाल फिलहाल में लास्ट शो में देखा गया था राइजिंग स्टार में। मैं भी खुद देख रही थी तो जिस तरीके से देख रही थी पूरी ऑडियंस झूम उठी थी। तो जो गाना वहाँ पे आप गा रही थी प्लीज़ ऑडियंस के लिए हो जाए। डेफिनेटली मेरा राइजिंग स्टार जिन लोगों को नहीं मालूम होगा 2018 में शो आया था और मैं टॉप 20 से थोड़ा आगे ही थी। सो या मैंने घूमर गाया था और सब लोगों ने बहुत प्यार दिया था। दिस इज़ घूमर फॉर यू गाइज।
मारी सारी काया बोले, ढोला जी की छाया होले, मन का घूमर जब भी डोले, सूनेपन में मेला भर के, ढोला वाले ठाट घूमर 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 घूमे रे, घूमर घूमर घूमे रे बाईसा, घूमर घूमे रे, धनक प्रीत की सर पे ओढ़ कर घूमर घूमर घूमे, हाँ घूमर घूमर घूमे, हो ललक रीत सब जग के छोड़ कर, घूमर घूमर घूमे भड़के, ढोला वाले ठाट घूमर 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 घूमे रे, घूमर घूमर घूमे रे बाईसा, घूमर घूमे रे। बहुत बढ़िया। आर्या, जब शुरुआत करी थी आपने सिंगिंग करियर की तो कितने साल की थी आप? ऑनेस्टली मैंने गाना शुरू कर दिया था जब बच्चे बोलना सीखते हैं, तो मैं गुनगुनाती थी 2-2.5 साल में। तो मैंने ऐसे प्रॉपरली बोलते हैं जब स्टूडियो वगैरह में मैंने पहली बार कदम रखा तो मैं 6 या 7 साल की थी। तो उस टाइम पे मेरा डेब्यू एल्बम आया था, छत्तीसगढ़ी एल्बम, बिकॉज मैं छत्तीसगढ़ में पली बड़ी हूँ। तो वहाँ से मेरा डेब्यू एल्बम का लॉन्च हुआ और मैं 9-10 साल की थी तो मेरा पहला रियलिटी शो आ गया था। तो आप प्रोफेशनली बोलिए तो 6-7 ईयर्स के एज में मेरी करियर की शुरुआत हो चुकी थी जी। बच्चे आजकल के तो गेम चलाने लगते हैं, गेम देखने लगते हैं, लेकिन आर्या तो सिंगिंग में इंटरेस्टेड थी। डेफिनेटली मेरा कोई म्यूज़िकल बैकग्राउंड नहीं रहा, बट मेरे डैड बहुत पैशनेट थे, पापा बहुत पैशनेट थे म्यूज़िक को लेकर के। तो आई थिंक कहीं ना कहीं उनका प्यार था म्यूज़िक को लेकर के, और मुझे हमेशा इनकरेज करते रहना, चाहे लोग, क्योंकि मेरा एकेडमिक साइड बहुत ब्राइट था तो लोगों को डर लगता था कि इसका पढ़ाई लिखाई कमज़ोर ना हो जाए। तो सब पापा को आकर के बोलते थे कि अरे ये पढ़ने वाला बच्चा है, इसको डिस्ट्रैक्ट मत करिए। बट पापा हमेशा यही बोलते थे कि मुझे पता है मैंने लंगड़े घोड़े पर दाव नहीं लगाया, मेरे बच्चे में पोटेंशियल है और उसको मैं उसकी जगह तक पहुंचा के। माता पिता ने भरोसा किया और वहाँ तक। ऑलवेज। और मैं बहुत मतलब कृतज्ञ हूँ अपने पेरेंट्स की कि उन्होंने मुझे जो कहते हैं ना कि अपनी लाइफ को सैक्रिफाइस कर करके, अपना टाइम, अपना वर्क सैक्रिफाइस करके मुझे पुश कर करके। आसपास के लोग डिमोटिवेट भी करते थे उनको। हाँ, मतलब देखिए ऐसे अननेसेसरी एलिमेंट्स धरती पे जहाँ तहाँ कहीं ना कहीं मिलेंगे आपको। तो ये चीज़ था, लोग बोलते थे कि अरे बेटी को गंवा रहे हैं और ऐसे कुछ डायलॉग मारना। बट वही है कि आपका बहुत नैरो माइंडेड मेंटालिटी, अगर आप ऐसा बोलते हैं, आज वही लोग सेम स्टेप्स फॉलो कर रहे हैं और पूछते हैं भैया आप कैसे आर्या को रियलिटी शोज़ में लेके जाते थे, कैसे आप शोज़ पे लेके जाते थे। सो अरे नहले पे दहला में एंट्री कैसे हुई थी आपकी? जी, मैं वही आपको बता रही थी कि नहले पे दहला में एंट्री बहुत एक्सीडेंटल थी, बिकॉज टीवी स्क्रीन्स पर ना पहले यूट्यूब वगैरह बहुत पॉपुलर नहीं था बैक देन इन 2010। तो पापा देख रहे थे कि स्क्रीन पे उस टाइम नया महुआ चैनल इंट्रोड्यूस हुआ था, सुर संग्राम वगैरह जैसे शोज़ आए थे। तो नीचे जो स्क्रीन होता है, सबसे नीचे वाला जो बॉर्डर लाइन होता है, वहाँ पर आ रहा था कि नहले पे दहला नाम का एक रियलिटी शो है, इस पर ऑडिशन आ रहा है, यहाँ पे आपको जाना है। पापा ने बोला बेटा ऑडिशन देना है? तो मैंने बोला नहीं मुझे ऑडिशन नहीं देना, मुझे भोजपुरी नहीं गाना, बिकॉज तब तक मुझे सिर्फ ये पता था कि भोजपुरी में सिर्फ गंदे गाने बनते हैं, बट ऐसा है नहीं। तो भोजपुरी में कैसे गाने बताइए? हाँ, तो तब तक मुझे आई स्वेयर मुझे एक भी भोजपुरी गाना नहीं आता था। तो क्या हुआ कि ऐसा हुआ कि नहीं बेटा दो एनकरेज किया मुझे बहुत। गाड़ी बुक की, उस टाइम मेरे पास हमारी अपनी कार नहीं थी, वो 1-2 साल बाद आई। तो गाड़ी बुक किया पापा ने, और रांची का सबसे नियरेस्ट हमें ऑडिशन पड़ा, और वहाँ पापा लेकर के गए। पूरे रास्ते भर मुझे शारदा सिन्हा जी के 2 गाने प्रिपेयर करवाए। रास्ते भर सुनते सुनते ऑन लूप पे सिर्फ वही 2 गाने बज रहे थे। दैट्स हाउ आई प्रिपेयर्ड माय फर्स्ट भोजपुरी सॉन्ग। अदरवाइज मुझे एक गाना आता था, जही से रोज आवेलू तो टेर सुन के, ये मुझे आता था। तो मैंने शारदा सिन्हा जी के गाने प्रिपेयर किए, ऑडिशन में गाया, और क्योंकि मैं नेशनल्स वगैरह जीत के आई थी ऑलरेडी उस टाइम स्कूल से, तो मेरा कॉन्फिडेंस लेवल बिल्कुल आसमान पर था कि हाँ मैं तो गा लूँगी। तो अच्छा परफॉर्मेंस हुआ और ऐसे सिलेक्शन हुआ, और नहले पे दहला एक गेम चेंजर टर्न था मेरी लाइफ का। तो डेफिनेटली बहुत ग्रेटफुल हूँ मैं उसके लिए। उसके बाद किस रियलिटी शो में आगे बढ़ी और क्या सफ़र शुरू हुआ? हाँ, उसके बाद मैंने काफ़ी सारे कॉम्पिटिशन्स में पार्टिसिपेट किए, वो सब मैंने जीता। नेशनल टेलीविजन्स पर अपीयरेंसेस होना शुरू हुए। चैनल के साथ कॉन्ट्रैक्ट था मेरा, तो मैंने उसके और भी कई शोज़ किए, जैसे नवरात्रि के स्पेशल, छठ के स्पेशल, तो वो शोज़ किए। आई थिंक मैं उस टाइम पे 5th-6th में रही होंगी। फिर आया मेरा दूसरा रियलिटी शो भक्ति सम्राट, जो कि बिग मैजिक गंगा पर था।
तो पहले वाले रियलिटी शो के जो क्रिएटर्स थे उन लोगों ने मुझे बोला, तो मैं उस टाइम आइडल के लिए प्रिपेयर कर रही थी। मैंने बोला सर मैं नहीं जाऊँगी, मैं आइडल का प्रिपरेशन कर रही हूँ। तो नहीं बेटा आ जाओ, ऐसे ही मज़े में करना है। कर लिया, फिर उसकी सेकंड रनर अप थी मैं शो की। फिर इंडियन आइडल में कैसे एंट्री मिली? इंडियन आइडल का प्रिपरेशन मैं बहुत टाइम से कर रही थी, तो उन लोगों का क्या था कि चैनल वाले आपको करीबन 300 से 500 गाने भेजते हैं कि आपको ये प्रिपेयर करना है। तो उसमें ऑप्शनल होता है, मुझे लगा सारे प्रिपेयर करने हैं। तो 1 महीने के अंदर मैंने 500 गाने प्रिपेयर किए और 500 गाने प्रिपेयर किए, और मैं दिन भर बैठ के कुछ भी नहीं तो 7-7 8-8 घंटे में सिर्फ सुनती थी, 3-3 4-4 घंटे में रियाज करती थी। वो धुन सवार था कि जाना है, और इस तरीके से मैं टॉप 20 में गई। सलीम सर थे, जूनियर था, इंडियन आइडल जूनियर था, तो सलीम मर्चेंट सर ने मुझे बोला कि बेटा आप मेरे पास आओ पर्सनली सीखने के लिए, आप मुंबई आ जाओ। तो ऐसे काफ़ी सारे आर्टिस्ट, विशाल शेखर सर ने बहुत प्यार दिया। तो ये था, बट एट द एंड ऑफ स्टार में मैंने देखा रवि सर ने भी काफ़ी कोऑपरेट किया था। बहुत रवि भैया तो बहुत ही प्यारे इंसान है, ही इज़ अ जेंटलमैन, और उनका बहुत प्यार मिला। वो भी अपने बिहार से हैं, और बहुत अप्रिसिएशन मिला मोनाली मैम का। शंकर सर मुझे पर्सनली आकर के उन्होंने बहुत प्यार दिया मुझे। अरे एक गाना काफ़ी मैं भी देखती हूँ, काफ़ी ज़्यादा वायरल हुआ था, एक सजनवा कैसे तेजब करके है, एक बार एक बार वो हमारे ऑडियंस के लिए हो जाए। वो जिन लोगों को नहीं मालूम है, वो पद्मश्री शारदा सिन्हा जी का गाना है, और लोग मुझसे बहुत सुनते हैं। मैंने पूछा कई बार कि आप लोगों को क्यों ऐसा लगता है कि बहुत अच्छा लगता है। हाँ, यही रिएक्शन होता है। ओके, बाबा दिहाल टीकावा से हो रे हम तेजब, से हो रे हम तेजब, बलमुआ कैसे तेजब रे छोटी नाना दी, बलमुआ कैसे तेजब रे छोटी नाना दी, हमार जिया डोले रे छोटी नाना दी, बलमुआ कैसे तेजब रे छोटी नाना दी। क्या बात है, क्या बात है। अरे इसके अलावा भी आप कई लैंग्वेजेस में गाना गाती हैं, तो आखिर कितने लैंग्वेज में गाना बनाती हैं और सुनाती हैं दर्शकों को? मैं आई थिंक गाती हूँ 7-8 लैंग्वेजेस में, आई थिंक उससे ज़्यादा ही लैंग्वेजेस में गाती हूँ। छत्तीसगढ़ी, मराठी, बांग्ला, पंजाबी, हिंदी, इंग्लिश, भोजपुरी, मैथिली। तो हाँ, मतलब अभी मेरे दिमाग में था, मैं कुछ अभी हिंदी ही कॉम्पोजिशंस बना रही हूँ फ़िलहाल। रीजनल पे भी मैं शिफ्ट होंगी कुछ टाइम बाद। तो 2-3 लैंग्वेजेस में हमारे दर्शकों के लिए हो जाए, 2-2 लाइन ज़्यादा नहीं, क्योंकि बहुत लंबा हो जाए। डेफिनेटली मराठी सुनाती हूँ मैं। मेरा एक बहुत ही पसंदीदा कॉम्पोजिशन है। चैत्र पुनवेची रात, आज आलिया भरात, थड थड काळजात माझा माईना, कधी कावा कुठ कसा जीव झालं येडपिस, त्याच्या न्याय भरवस तोला राईना, राखिले की मर्जी तुमच्या जोडीना मी आले, पिडते छाया रंगी राया चिंबवली मी झाले, राया सोडाता तरी कालू येला नाही, भर पुन्हा भेटू कावा करी साजना, मला जाऊ द्या ना घरी, आता वाजले की 12, मला जाऊ द्या ना घरी, वाजले की 12, मला जाऊ द्या ना घरी, आता वाजले की 12, मला जाऊ द्या ना घरी। मुझे तो समझ नहीं आया, पर इसका मतलब क्या है? ये लावणी में आता है। तो लावणी वहाँ का एक बहुत प्रोमिनेंट जॉनरा है, विधा है गाने का, जो बहुत फोकलोर में भी पॉपुलर है। तो ये स्कूल कॉम्पिटिशन्स में आपने सुना होगा, एनुअल फंक्शंस में बच्चे इन सब पे डांस देखा है मैंने, राइट समझ नहीं आ रहा। राइट। तो ये बड़ा ऐसा ग्रूवी सा है, लोग बहुत सुनना पसंद करते हैं। तो मैंने सोचा बंगाली में आता है कुछ? हाँ, 2 लाइन में सुनाऊंगी। कोई भी कुछ भी लैंग्वेज देखे, मैं अभी बहुत, मुझे मराठी प्रॉपर नहीं आती है, कुछ त्रुटि हो तो कृपया क्षमा करें। बोलो कि आज है गो তোমারি আখিতে আমি পারি না মন বাঁধিয়া রাখিতে, বলো কি আছে গো তোমারি আখিতে। बढ़िया बढ़िया, समझ तो नहीं आया पर वॉइस बहुत अच्छी है। अच्छा, अरे एक चीज़ और पूछेंगे कि सिंगिंग लाइन में सबसे ज़्यादा अगर इंडस्ट्री की बात करें तो एज ए एक्टर या फिर एज ए एक्ट्रेस सबसे ज़्यादा कौन सपोर्ट किया आपको?
एज एन एक्टर एक्ट्रेस और कम सिंगर श्री मनोज तिवारी मृदुल जी, जो मुझे अपने बच्चे की तरह प्यार करते हैं और शुरू से करते आए हैं। बहुत बड़े बड़े मंचों पर उन्होंने मुझे एक्सपोजर दिया। बहुत अच्छे अच्छे आर्टिस्ट होते हैं जिनको कई बार मौका नहीं मिलता है, वो इन चीज़ों से अछूते रह जाते हैं। तो मैं डेफिनेटली ग्रेटफुल हूँ अंकल की, मैं उनको अंकल बोलती हूँ प्यार से। और मनोज अंकल ने मुझे बहुत सपोर्ट किया है, एक बाप की तरह सपोर्ट किया है। ना आइडियल किसे मानती हैं? डेफिनेटली स्वर्गीय सुश्री लता मंगेशकर जी, और आई थिंक शी इज़ द एपिटोम ऑफ एक्सीलेंस, परफेक्शन। तो मेरे लिए सबसे अगर उत्कृष्ट गायकों में से कोई एक है तो वो सिर्फ लता जी हैं, रफ़ी साहब हैं। इन लोगों को मैं सुनती आई हूँ और हमेशा इनकी फ़ैन रहूँगी। जाते जाते दर्शकों से क्या कुछ कहना चाहेंगे? अपने दर्शकों से मैं यही कहना चाहूँगी कि आप सभी को बहुत बहुत प्यार और लव एंड लाइट टू एवरीबडी। आप लोगों ने बहुत सपोर्ट किया है और आगे भी आपके इसी सपोर्ट की आशा रहेगी, मुझे अपेक्षा रहेगी। और भगवान आप सभी को बहुत खुश रखे। आप लोगों के लिए बस बेस्ट विशेज़ हैं एंड थैंक यू सो मच। अभी नई नई शादी आर्या की हुई है, तो हमारे दर्शकों की तरफ से और हमारे चैनल की तरफ से भी आपको भी बेस्ट विशेज़ ही है। थैंक यू सो मच, बहुत बहुत धन्यवाद सभी लोगों का। तो ये हमारे साथ आर्या नंदिनी थी। तो इनके गानों को सुनकर, इनकी बातों को सुनकर आप क्या कुछ कहना चाहेंगे, कमेंट सेक्शन में जा करके ज़रूर बताइएगा। आगे आपको ऐसी जानकारी देते रहेंगे। जय हिंद।